गांव के आंगन में दादी अम्मा सुबह की रोशनी में याकू मुर्गे से बात करती है। याकू, अब तुम सुबह लोगों को जगाओ। याकू धीरे से काम काम करता है। उसकी आवाज इतनी कोमल है कि यह सभी को वापस सुला देती है। याकू गांव से होकर गुजरता है। सुबह की हवा में घंटी की आवाज गूंजती है। घंटी की मधुर ध्वनि ग्रामीणों को जगाती है, जिससे उनके चेहरों पर मुस्कान आ जाती है। पूरा गांव याकू का प्रशंसक बन जाता है। जंगल में गहराई तक मैं याकू के गांव से दूर नए पेड़ों और पौधों की खोज में निकलता हूँ। मैं नए जानवरों का सामना करता हूँ। उनकी उपस्थिति जंगल को जीवन से भर देती है। मुझे एक छोटी नदी मिलती है, जिसका पानी राहत और ताजगी प्रदान करता है। गांव लौटकर मेरा गर्मजोशी और स्नेह से स्वागत किया जाता है।